अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूवर्स और अजीज अतिबा कराम। हमारे बहुत ही मोहतरम हकीम हरजिंदर सिंह फ्राम एलर्जी की खांसी, वो खांसी जो रात को बच्चों को या होती है तो पूरी पूरी रात बच्चे या बड़े खांसते रहते हैं और मरीज को उसकी नींद तबाह बर्बाद हो जाती है। उसके लिए बहुत ही अच्छा नुस्खा, तो हरजिंदर सिंह का ये नुस्खा सुन लें और उससे पहले उनका मोबाइल नंबर भी नोट कर लें। इस नुस्खा के बारे में कुछ पूछना हो तो 00919872455596। अच्छा, नुस्खा कुछ यूं है: लौंग, इलायची खुर्द, पिपला मोल, दारचीनी, ये चारों चीजें लेनी है। 10-10 ग्राम इनका पाउडर कर लें। ये सफूफ 2 ग्राम जो है, इस तैयार सफूफ में से 2 ग्राम लेके हस्बे ज़रूरत उसमें जायका के मुताबिक गुड़ मिला के चाय बनाएं, यानी गुड़ से मीठी करनी है। और उस चाय को सिप करके यानी थोड़ा थोड़ा उसके चुस्कियां लेके चाय की तरह उसको नोश करें। ये आपने सुबह शाम इस्तेमाल करना है। और सारी रात मुसलसल खांसने वालों के लिए ये एक लाजवाब तोहफा है। ये चाय पीते ही सुकून मिल जाता है, गले की खराश दूर होकर मरीज सुकून से सो जाता है। कुछ दिन मुसलसल पीने से इस मूजी मर्ज जो एलर्जिक खांसी है, इससे छुटकारा मिल जाता है और एलर्जी का खात्मा हो जाता है। मौसम की तब्दीली से होने वाले नज़ला जुकाम और एलर्जिक खांसी में ये नुस्खा जादू की तरह काम करता है। दमा के मरीज भी इस नुस्खा से मुस्तफीद हो सकते हैं। तो इस नुस्खा के बारे में मजीद कुछ मालूमात चाहिए हों तो हरजिंदर सिंह का जो नंबर बताया उस पर रब्ता करें। और इसके साथ ही इजाज़त, वस्सलाम।